Hi friends, so let's start with our first sound for the alphabet A और इसकी sound होगी A, A, ant, A, apple, A, axe, A, actor, A, astronaut. So आपने देखा होगा कि जब भी हम A बोल रहे हैं we have to bring our lower jaw little down, open your mouth and say A. हिंदी में जैसे अ बोलते हैं उसकी तरह अ नहीं बोलना है, इसको बोलना है ए. सो लिटिल स्ट्रेस ऑन ए. और इसके जैसे आपने एग्जांपल देखा है एप्पल, एंट एंड एक्स, एस्ट्रोनॉट, एक्टर, एक्ट. सो इन सब में यू ओपन योर माउथ एंड से ए. देर आर फ्यू मोर एग्जाम्पल्स जैसे कि हम यूज़ करते आए हैं एयर, एरोप्लेन. Then you have apron, alien. हमें ये सब एग्जाम्पल यूज़ नहीं करने हैं. रीज़न बीइंग वोवल्स की दो साउंड होती हैं, एक लॉन्ग साउंड होती है, एक शॉर्ट साउंड होती है. जो लॉन्ग साउंड में मोस्टली क्या होता है कि हम जो वोवल का यूज़ कर रहे हैं वो उसका नाम होता है. जैसे एयर में हम बोल रहे हैं ए, वर्ड शुरू हो रहा है एयर, ए. हम जो अल्फ़ाबेट का नाम है उसकी साउंड आ रही है. जो अल्फ़ाबेट की जो एक्चुअल साउंड है जैसे हम यूज़ कर रहे हैं वो नहीं आ रही है. सो एप्रन, एप्रिकोट एंड एलियन, एयर, एरोप्लेन. when you are teaching phonics, don't give these examples because child will get confused. These words are not giving the a sound. सो जितने भी हमें एग्जाम्पल देने हैं जैसे पिक्चर दिखानी है या ऑब्जेक्ट दिखाना है, सो हम उसको सारे ए वाले दिखाएंगे. जैसे एप्पल दिखाएंगे, एक्स दिखाएंगे, एंट दिखाएंगे. ओके. और नाउ विल कम टू द एक्शन एंड द सॉन्ग ऑफ दिस विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग फॉर चिल्ड्रन. These songs are really catchy and children love these songs. So I'm gonna play the song and I'll show you the action. So जब भी बच्चा भूल जाता है, you can just do the action and child will remember the alphabet. So here we go. And so my arms, and so my arms, and so my arms, they're causing me alarm. So का जो action है आपको प्रिटेंड करना है कि आपके हाथ पे आपके हैंड पे जो है एंड्स आर कमिंग एंड यू आर गेटिंग डिस्टर्ब बाय दैट. सो दैट इज़ द एक्शन फॉर ए. सो जब भी बच्चा भूल जाता है, यू जस्ट डू दैट एक्शन एंड चाइल्ड विल बी एबल टू रिमेंबर इट. सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू सेकेंड साउंड, अल्फ़ाबेट बी. और साउंड है ब. ब, ब, बॉल, ब, bat, bib, bug and baby. So जब हम ब बोलते हैं, जैसे हिंदी में ब बोलते हैं उसकी तरह नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा you have to close your lips and push the air. So you have to feel the air coming out of your mouth. ब, ब. So और इसका song है, let's listen to the song and see the action. Bring your bat and bring your ball, ba, ba. Bring your bat and bring your ball to the park to play. So इसमें क्या है कि बैट से कैसे खेलते हैं, जस्ट दैट एक्शन ब. सो इट्स क्वाइट इजी दिस वन. एंड नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट साउंड सी. सी का थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है, हम बोलते सी हैं लेकिन इसका जो साउंड है वो है ख. हिंदी में जैसे क बोलते हैं, इट्स नॉट क, थोड़ा सा ख की तरह साउंड आता है, थोड़ा पीछे से ख, ख. सो फर्स्ट लेट्स लिसन टू द सॉन्ग. और इसका सॉन्ग रहेगा ऐसे, जो एक्शन है. We are clicking castanets. We are clicking castanets. We are clicking castanets.
clicking cassonades. K, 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 cup, k, car, k, cap. So क और ख का थोड़ा सा मिक्स रहता है और यहाँ पीछे से आवाज़ निकालनी है. क नहीं बोलना है इसको, कप नहीं बोलना है, कैप नहीं बोलना है इसको. ख, कैप, ख, cup. Okay, so these for today I'm just doing these 3 sounds. और ये जो songs आपने सुना है इसका continuation में जो वीडियो है मैं उसका लिंक आपके लिए यहाँ नीचे डाल रही हूँ. Just see that link and even the pronunciation का जो sounds का है I'll put that video link also. Thank you so much. See you in the next video.